वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, मैं हर देखने वाले को अपनी तरफ से वेलकम कहता हूं। आपने हमारे चैनल का विज़िट किया, आपका बहुत बहुत ज़्यादा वेलकम कहते हैं। दोस्तों, ये तो आपने देखा होगा कि रोज़ाना की बुनियाद पर बहुत से ऐसे वाक़यात सामने आते हैं जिनमें आप देखते हैं कि दुनिया किसी कोने में, मुल्क में किसी जानवर ने किसी शख्स पर हमला कर दिया और उस हमले के सबब या तो वो इंसान बहुत बुरी तरह मुतासर हो जाता है, इंजर हो जाता है, या वो ज़िंदगी से हाथ धो बैठता है। तो इस वीडियो में हम आपको ऐसे 5 जानवरों की तफसील बताएंगे जो हर साल सैकड़ों की तादाद में इंसानों की मौत का सबब बनते हैं। दोस्तों, हम बात कर रहे थे ख़तरनाक, खूनखार और शिकारी जानवरों की। तो उनमें 5वें नंबर पर जो हमारे पास सबसे ज़्यादा ख़तरनाक जानवर है वो है शेर यानी लाइन। ये एक ऐसा जानवर है जो हर साल 22 इंसानों की मौत का सबब बनता है और ये शिकार करने में बहुत ही ज़्यादा तेज़ और फुर्तीला है। एक दफ़ा का वाक़या है कि तंजानिया में इसने हमला कर दिया और 15 साल के अरसे में इसने 563 लोगों को मार दिया था और उसमें ज़्यादातर बच्चे मौजूद थे जिनमें 18% 10 साल से कम उम्र के बच्चे थे। दोस्तों, हमारा मौजूदा ख़तरनाक और डेंजरस तरीन जानवर जो हर साल इंसानों की मौत का सबब बनते हैं, तो उन ख़तरनाक तरीन जानवरों की लिस्ट में चौथे नंबर पर हमारे पास जो जानवर है वो है हाथी। हाथी भी दोस्तों एक ख़तरनाक जानवर है जो हर साल 500 लोगों की मौत का सबब बनता है। और ये जानवर अफ्रीका एक ऐसा मुल्क है जहाँ बहुत से ख़तरनाक जानवर पाए जाते हैं और हाथी में सबसे ज़्यादा है। गैना और कीनिया दो ऐसी कौमें हैं जहाँ हाथी ने हमला कर दिया था और वहाँ पर इसने तबाही मचा दी थी। रिसर्च से साबित हुआ है कि एक दफ़ा इसने इंडिया में एक साल में 100 लोगों को मार दिया था। इसका मतलब है हाथी शेर की निस्बत ज़्यादा ख़तरनाक है। जी हाँ, तो दोस्तों हम बात कर रहे थे 5 ख़तरनाक तरीन जानवरों की और उनमें तीसरे नंबर पर जो हमारे पास जानवर पाया जाता है वो है हिप्पोपोटामोसिस। और दोस्तों ये इतना ख़तरनाक जानवर है कि ये हर साल 500 लोगों की मौत का सबब बन सकता है। मतलब हर साल 500 लोगों को मार दिया है और ये रिसर्च से साबित हुआ है कि ये हर साल 500 लोगों को मार सकता है। इसकी एक ख़ास बात ये भी है कि ये आसानी से भाग सकता है और जब इसे महसूस हो कि इस पर कोई ख़तरा है तो ये फ़ौरन उस पर हमला करने के लिए तैयार हो जाता है। दोस्तों, हाइपो एक ऐसा जानवर है कि इसका 2014 में एक ऐसा वाक़या है जो दिल दहला देता है। 2014 में इसने स्कूल जा रहे बच्चों पर हमला कर दिया और बोट पर मौजूद 14 बच्चों को इसने मौत के मुंह में धकेल दिया। दोस्तों, ये वीडियो इसी तरह जारी रहेगी। इससे पहले मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूँ कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे सब्सक्राइब के बटन को दबाकर बेल के आइकन की घंटी को भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुँचती रहे। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक के बटन को भी दबा दीजिएगा। इसी के साथ दोस्तों हम अपनी वीडियो को आगे बढ़ाते हुए ख़तरनाक तरीन जानवर की लिस्ट में दूसरे नंबर पर जो जानवर पाया जाता है वो है क्रोकोडाइल्स। ये एक ऐसा जानवर है जो हर साल 1000 लोगों की मौत का सबब बन सकता है। अफ्रीका में हर साल सैकड़ों की तादाद में ऐसे वाक़यात सामने आते हैं जिनमें ये लोगों पर हमला कर देता है और कुछ को तो ये मार देता है और कुछ को बहुत बुरी तरह ज़ख्मी कर देता है। तहकीक से साबित हुआ है कि ये जानवर इस वक्त इंसान पर हमला करते हैं जब बच्चे नहर, नदी या दरिया में खेलने कूदने के लिए जाते हैं या औरतें अपने किसी काम के लिए जाती हैं। दोस्तों, हम बात कर रहे थे 5 ख़तरनाक तरीन जानवरों की। तो उन 5 ख़तरनाक तरीन जानवरों की लिस्ट में जो पहले नंबर पर हमारे पास सबसे ज़्यादा ख़तरनाक जानवर है वो है मॉस्किटो। दोस्तों, आपको इसके बारे में सुनकर परेशानी और हैरानी तो हुई होगी कि ये जानवर तो हमारी ज़िंदगी में बहुत आम है। क्या ये भी इंसानों के मौत का सबब बन सकता है और इतना ज़्यादा ख़तरनाक है कि 5 ख़तरनाक तरीन जानवरों की लिस्ट में पहले नंबर पर आ गया है? तो जी हाँ दोस्तों, आपके सवाल का जवाब ये है कि ये जानवर बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है और सबसे ज़्यादा ख़तरनाक, और ये हर साल 4,38,000 लोगों को मौत के मुंह में धकेल सकता है। एक ऐसा जानवर है जिसके हमले दूसरे जानवरों की निस्बत ज़्यादा हो गए और ये बहुत ही आसानी से इंसान पर हमला कर सकता है।
اس کی پیدائش زیادہ تر پودوں میں ہوتی ہے۔ افریقہ میں ہسپتالوں میں 214 ملین کیسز اسی کی وجہ سے آئے تھے، جن میں 4,38,000 لوگ موت کے منہ میں چلے گئے، اور ان اموات میں 78% بچے تھے جن کی عمر 5 سال سے بھی کم تھی۔ دوستو، ان جانوروں کی تقریباً 3500 اقسام پائی جاتی ہیں، جن میں 200 اقسام انسانوں پر افیکٹ کرتی ہیں۔